दोस्तों, आप सभी के लिए लेके आया है तो इस नया एम्बुलेंस। वाओ, देखो एम्बुलेंस तो लेके आया है, अभी अनबॉक्सिंग करने वाला है बहुत जल्दी। चलो अभी खोलते हैं, देखते हैं कैसा है। चलो कहाँ में अनबॉक्सिंग करेंगे, यहाँ से। वाओ, 1 2 3, चलो हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे इसको। चलो निकलेंगे। चलो बहुत बढ़िया, यहाँ में लिखा है टॉयस। वाओ बहुत सुंदर। चलो बच्चे लोग, हम सब मिलके इसको रिव्यू करेंगे। चलो इसको अभी स्टार्ट करते हैं। चलो बच्चे लोग, बहुत जल्दी फटाफट। चलो सबसे पहले सामने देखते हैं इसका लुक कैसा है। वाओ वेरी नाइस। देखो बच्चे लोग, बहुत सुंदर एम्बुलेंस का निशानी बहुत सामने अच्छा है। ड्राइवर का सीट भी अच्छा है, देखो कंडक्टर का सीट भी अच्छा है, और अंदर में पेशेंट रखने वाला भी बहुत बढ़िया। देखो बैक साइड में भी बहुत सुंदर। चलो अभी हम लोग एक एक करके देखते हैं। सामने वाला फ्रंट साइड देखो, उसका देखो यहाँ में एकदम लाइट देने वाला, उसको बिल्कुल बहुत शानदार है। यहाँ में लिखा है एम्बुलेंस। वाओ फास्ट रेस्क्यू, बहुत जल्दी हम लोग इसको रेस्क्यू करेंगे जो भी बीमारी है। चलो यहाँ में लाइट देने वाला है। वाओ, जब क्या है उजाला देगा, जल्दी जल्दी जाएंगे रास्ता में, बहुत बढ़िया। और उसका पीछे में देखते हैं क्या है उसका बैक साइड में। वाओ देखो बैक साइड में, देखो जो मरीज, जो बीमारी को देखने के लिए, चंगा करने के लिए भी ट्रीटमेंट दिखाई दे रहा है। चलो बच्चे लोग, वाओ बहुत सुंदर। इसका दरवाज़ा देखो, यहाँ में एक, यहाँ में एक, दो है, बहुत सुंदर। और यहाँ में देखो कंडक्टर साइड का दरवाज़ा बहुत सुंदर। इसका क्या है, वाओ पीछे में देखने के लिए गाड़ी किस्सा है, देखने के लिए आया नहीं आया देखने के लिए। यहाँ में ड्राइवर साइड का देखो लुक बहुत सुंदर है, ये बहुत मजबूत है। देखो गिरा के भी देखते हैं, कुछ नहीं हो रहा है। देखो वाह, कुछ असर नहीं पड़ रहा है, बहुत सुंदर है। और यहाँ में देखो पीछे साइड में, जो साइड में बॉक्स लिखा है जो मरीज को दिखाई देने के लिए दरवाजा में, यहाँ में लिखा है कॉल करो बोला एम्बुलेंस को 108 में, जब बीमार होने से, इमरजेंसी होने पर। वाह बहुत बढ़िया। इसका देखो, इसका बम्पर बहुत सुंदर है। वाह उसका लुक है बहुत सुंदर। और इसका टायर भी देखो बहुत मजबूत है कि नहीं बच्चे लोग, इसका टायर बहुत मजबूत है। वाह इसका टायर तो बहुत बढ़िया। आगे साइड वाला देखो बहुत बढ़िया है, और पीछे साइड में भी देखो बहुत बढ़िया। वाह, और अंदर में दरवाज़ा देखो पूरा मजबूत है पूरा। वाह इसका कलर देखो पूरा सफ़ेद है, वाइट है। वाह बहुत बढ़िया। इसका बैक साइड का देखो टायर भी बहुत बढ़िया। थोड़ा देखो ये क्या है पीछे, अच्छा ये खींचने से क्या होता है देखते हैं। वाह देखो टायर भी घूमता है। वाह बहुत स्पीड है। एक बार चला के देखते हैं इसका टायर कैसा है। ठीक है बच्चे लोग, वाह अभी छोड़ने वाला है हम। वाह चलो छोड़ के देखते हैं। वाह बहुत बढ़िया। वाह चला गया है। वाह यहाँ में तो बहुत बढ़िया। वाह अंदर और सामने में भी देखते हैं कैसे चलता है। वाह बहुत बढ़िया है कि नहीं बच्चे लोग। इसको बॉडी देखो बहुत अच्छा है, तगड़ा है, मजबूत है। ये है एयर कंडीशन। वाह हवा देने के लिए है ना बच्चे लोग। ये बहुत ही शानदार एम्बुलेंस है बच्चे लोग, खरीद कर सकता है। सिर्फ 100 रुपीज़ का है ये, ठीक है 100 रुपया का है, आप खरीद कर सकता है। वाह आज के लिए अनबॉक्सिंग यहाँ तक समाप्त करेंगे। ठीक है बच्चे लोग, बाय बाय। सब्सक्राइब करो, लाइक करो। आज के लिए यहाँ तक समाप्त करेंगे। चलो चला के देखते हैं। बाय बाय, बाय बाय।